बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। तो जो भाई हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो उनसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ही ना भूलें। तो चलिए हम बगैर टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हम बनाएंगे टू सॉकेट टू बटन बोर्ड। ठीक है, तो इसकी कनेक्शन बताऊँगा। ठीक है, ये एक बटन एक साइड पर और दूसरा बटन दूसरी साइड पर। ठीक है, इसके कनेक्शन करते हैं हम। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये किस तरह का बोर्ड होता है। ये चाइना शीट बोर्ड बोलते हैं इसको। ठीक है, आपने सुना भी होगा। ये फैंसी बोर्ड के तौर पर मशहूर है। ठीक है, और दूसरे जो होते हैं वो आम होते हैं और नॉर्मल डिज़ाइन होता है। ये स्टाइलिश भी होती हैं और अच्छी भी होती हैं। इसमें 10 एम्पेयर का लोड आप डाल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं। सबसे पहले आपने इनके नट को ढीला कर लेना है। ठीक है, नट को ढीला करने के बाद इसमें आप कुछ इस तरह से वायर्स लगानी है जो कि कनेक्शन के तौर पर लगानी होगी। ठीक है, ये वायर आपने लगानी है जो सॉकेट हैं उनके ऊपर वाले होल में। ठीक है, ये नीचे को है। ठीक है, ये ऊपर वाला होल है, इसमें आपने कनेक्ट कर देना है इन दोनों को आपस में। ठीक है, फिर इनके नट को टाइट कर लेना है अच्छी तरह से। दोनों नट अच्छी तरह से टाइट होने चाहिए ताकि ये स्पार्किंग ना करे। ठीक है, ये हो गई टाइट। अब इसके बाद हम कर लेते हैं बटन के जो ऊपर वाले होल हैं उनको आपस में कनेक्ट। ठीक है, उनको आपस में कनेक्ट करती हैं। उनके लिए वायर्स कुछ लेते हैं। ठीक है, ये हमने वायर्स दिए हैं, उनको अच्छी तरह से कस लेना है ताकि वो आपस में यानी कि ढीले ना रह जाएं और स्पार्किंग ना करें। ठीक है, तो इनको भी अच्छी तरह से टाइट कर लेना है आपने। इसको टाइट करने के बाद आपने ये वायर को इस वायर को काट लेना है यहाँ से। ठीक है, काटें चाहे ना काटें ये आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि इसमें से एक ग्राउंड की निकलेगी वायर। अब हो गई एक सॉकेट और एक बटन, दूसरी सॉकेट और दूसरा बटन, तो उनको आपस में कनेक्ट करना है, उनके आपस में कनेक्शन करने हैं। ठीक है, ये हो गया बटन। आपने अपना अंदाजे के मुताबिक वायर्स काट लेनी है और उसको सॉकेट में पेस्ट कर लेनी है। ठीक है, बोर्ड में कुछ इस तरह से, जिस तरह से हम कनेक्शन कर रहे हैं आप भी इस तरह से कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपने लगा देनी है। ठीक है, ये सॉकेट हो गई इस बटन पर। आप इसको तसल्ली से देख सकते हैं, इसकी डायाग्राम भी बनी हुई है फ्रंट में। ठीक है, थंबनेल पर। ओके, ये कनेक्ट हो गई। अब दूसरी है, इसको भी यहाँ से काट लेना है। इसको टाइट करने के बाद अब हम इससे मेन वायर्स निकालेंगे। आपको आप यहाँ तक तो कनेक्शन कर लेते होंगे, लेकिन आपको समझ नहीं आती होगी कि मेन वायर कहाँ से निकालें हम। ठीक है, तो ये आज मैं आपको बहुत ही आसानी से बताने वाला हूँ। आप मुकम्मल वीडियो देखें और इन्फॉर्मेशन हासिल करें। ठीक है, ये कनेक्शन हो गए सॉकेट बटन के, और अब हम इससे निकालेंगे मेन वायर। ये हमारी वायर है, इसको एक तरफ से थोड़ा सा इसका रबड़ उतार कर जो बटन है, बटन के ऊपर वाले होल जो आपस में कनेक्ट किए हैं,
एक मेन ले लेनी है आपने वहाँ से, ठीक है। कुछ इस तरह से जैसे कि मैंने किए हैं। अब इसको काट लेना है वायर्स को। अब हमने लेनी है दूसरी भी लगानी है आपने। जो सॉकेट हैं वो आपस में कनेक्ट हैं, जहाँ से वहाँ पर आपने लगा देनी है दूसरी मेन वायर, इस तरह से, ठीक है। ऐसे ही बहुत अच्छे और आसान कनेक्शन करने का तरीका आपने कभी नहीं देखा होगा, तो ये मैंने आपकी आसानी के लिए बनाए हैं। आप भी कनेक्शन करें, और कोई भी इसमें आपको मेरी शिकायत यानी कि कोई गलती नज़र आए तो आप कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। तो गलती कोई नहीं होगी, क्योंकि मैंने अच्छी तरह से कनेक्शन किए हैं और अपनी समझ बूझ कर, ठीक है। तो अगर कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो मुझसे रब्ता कर सकते हैं आप, और मज़ीद इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरी इस वीडियो पर लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।